संग करने वाले वापस से बाइक राइडिंग 3D। तो आज मैं आपको चीट कोड बताने वाला हूँ थार का और हायाबुसा का। तो चलो आपको बता देते हैं। पहले देखो, अभी आपको थार का बताता हूँ 9090। ओके, 90 आप सर्च करोगे तो आपकी आ जाएगी महिंद्रा थार, और आप हायाबुसा की है 7000। तो ठीक है, देखो हायाबुसा आ गई है। तो आपको मैं राइड करके भी दिखा देता हूँ, ये कोई नकली है नहीं, आपको राइड करके दिखा देता हूँ। इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हो। तो फिलहाल मैं तो वाइट कर लेता हूँ। देखो भाई कितनी सेक्सी लग रही है वाइट में। चलो चला के देखते हैं वाइट। देखो व्हीली भी मार सकता हूँ, व्हीली भी लग जाती है थोड़ी थोड़ी। ट्राई होगा वापस। देखो ये मैं एकदम चला पा रहा हूँ, तो मतलब ये असली है यार, नकली है। नकली आपको कोई दिखाता नहीं यार मैं। देखो व्हीली लगी या। तो वापस आपको थार भी चला के दिखाई देता हूँ। तो भाई जब तक मैं आपको थार के पास जा रहा हूँ, तब तक आप इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना भाई, और कमेंट भी कर देना, शेयर भाई सबको शेयर कर देना यार। पूरी वीडियो सबको, मेरे सब दोस्तों में शेयर कर देना। चलो आपको थार चला के दिखाता हूँ भाई, कितनी अच्छी लग रही है। अंदर से आपको दिखा देता हूँ। अरे अंदर से देखो कितनी सही है, तो देखो कितनी सही है। तो देखो हम आपको चल के दिखाते हैं। तो एयरपोर्ट चलते हैं चलो गाइस, ठीक है एयरपोर्ट चलते हैं। जैसे गाइस मेरे को इसमें गाड़ी चलाना बहुत मुश्किल है, इसमें गाड़ी चलाना बहुत मुश्किल हो रही है। तो भाई याद नहीं हो रही इसमें थार वर्स जो ये वाला मैंने लगाया हुआ है ना, इसमें गाड़ी चलाना बहुत मुश्किल है। तो हम कोई बाइक ही मंगा लेते हैं। चलो, और इससे मंगा लेते हैं हम एक KTM ZX टर्नर। तो हम चलते हैं इस पर, तो फुल व्हीली मारते हुए जाएंगे। ये अरे उठ ही नहीं रही, वाह। तो हम एयरपोर्ट पहुंच गए हैं यार। तो जब तक हम पहुंच गए तब तक आप लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कर देना। भाई देखो कितने उड़ रहे हैं मेरे भाई। तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही, तो बाय बाय।